तो फ्रेंड गाड़ी है i20 ए लाइट 2019 मॉडल और ये इग्निशन कोयल शॉर्ट कर रही है। तो ये देख सकते हो 2 नंबर की कोयल इसकी शॉर्ट है बिल्कुल, और ये निकलनी भी नहीं थी तो टेप इट कवर हमें खोलना पड़ा। तो इसमें जो मेन प्रॉब्लम है वो किस वजह से ये इग्निशन कोयल शॉर्ट हो रही है वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा, और न्यू कोयल लगा के हमने चेक करेंगे इसमें पहले गाड़ी हमारी स्टार्ट होती है या मिसिंग करती है। तो फ्रेंड गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं हुई, मिसिंग थी बहुत, और इसकी जो प्रॉब्लम है गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रही थी। तो इसमें जो प्रॉब्लम है वो एसीएम के अंदर है, एसीएम में आपको खोल के दिखाऊंगा। तो ये देख सकते हो फ्रेंड्स, चारों इग्निशन कोयल की जो ये लगी हुई है मेमोरी, एक मेमोरी इनों में से उड़ गई है। तो गाड़ी हो चुकी है फ्रेंड हमारी ओके की रिपोर्ट, एसीएम हमने इसका रिपेयरिंग करा दिया है और ज़्यादा खर्चा भी नहीं आया है, और गाड़ी एकदम ओके की रिपोर्ट हो चुकी है। तो मिलते हैं।